नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर हरियाणा त्रिवेदी अपने इस YouTube चैनल में एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। आपसे अनुरोध है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। आज मैं आप लोगों के साथ सूखी खांसी के लिए एक होम्योपैथिक औषधियों का कॉम्बिनेशन बताने जा रहा हूं, जिसमें 3 औषधि सम्मिलित है। इसमें पहली औषधि है रियूमेक्स 30, दूसरी औषधि है काली बाइक्रोम 30 एवं तीसरी औषधि है हायोसियामस 30। इन तीनों औषधियों को आपको समान मात्रा में मिला लेना है और जब भी आपको सूखी खांसी परेशान करे तो आप 2 बूंद इसे ले लें, अन्यथा 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर एवं 2 बूंद रात्रि में आप इसका सेवन कर सकते हैं। लगातार 7 दिनों तक आप इसका सेवन करें, आप देखेंगे कि आपको बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।